एक धर्म ब्राह्मण का सच्चा वे अपनी बात पे अड़े रहे, ना कभी कोई अन्याय करया वो सच की खातिर खड़े रहे। यो पाप मिटाने की खातिर फरसे की धार चलाई, यो पाप मिटाने की खातिर फरसे की धार चलाई। एक परशुराम जी पंडित थे जिन्हें दुनिया जीत दिखाई, एक परशुराम जी पंडित